हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फूड मैजिक। आज मैं आपके साथ ब्रेड पोहा की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको आप ब्रेकफास्ट में या इवनिंग स्नैक्स में या फिर इसको एज अ डिनर भी खा सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने ब्राउन ब्रेड लिया है। इसमें मैंने 4 पीसेस को इस तरह स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना हो तो आप ज़्यादा ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको हेल्दी वे में बनाना चाहते हैं तो आप ब्राउन ब्रेड यूज़ कीजिए। और ये देखिए, मैंने सारे ब्रेड्स को इस तरह कट कर लिया है। और अब एक पैन में हम 2 टीस्पून ऑयल डालेंगे और 1 टीस्पून इसमें हम देसी घी ऐड करेंगे। आप इसको नॉर्मल ऑयल में भी बना सकते हैं। 1 छोटी चम्मच इसमें हम सरसों के दाने डालेंगे। इसको अच्छे से हम भुनने देंगे। और अब इसमें हम करी लीव्स ऐड करेंगे। यहाँ मैं ड्राई करी लीव्स यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश वाली है तो आप फ्रेश करी लीव्स यूज़ कीजिए। आधी छोटी चम्मच इसमें हम चॉप किया हुआ अदरक ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। और अब इसमें हम प्याज ऐड करेंगे। तो एक प्याज को मैंने इस तरह स्लाइस में कट कर लिया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ मिक्स पेपर लिया है, इसको भी स्लाइस में कट किया है। और थोड़ा सा इसमें हम पत्ता गोभी ऐड करेंगे। अब सब्जियों को हम अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, सब्जियों को मैंने भून लिया है। और अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने 1 टमाटर लिया था, उसको भी बारीक चॉप कर लिया था। 1 इसमें कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। और अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। और आधी छोटी चम्मच इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब सब्जियां हमारी और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें सॉस ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने 1 छोटी चम्मच टमाटो सॉस किया है और 1 छोटी चम्मच चिली सॉस इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो और भी सॉसेस इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 से 2 चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे, जिससे कि जो हमारी सब्जियां हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। तो अब यहाँ पे हम ब्रेड को ऐड करेंगे और सब्जियों को ब्रेड के साथ में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, सब्जियां हमारी अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हम इसको कवर करके 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे, जिससे कि ब्रेड है वो हमारे अच्छे से बिल्कुल सब्जियों के साथ में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ब्रेड का पोहा बनके हमारा रेडी हो गया है। और अब इसमें हम थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारा ब्रेड का पोहा। तो चलिए इसको गर्मा गर्म हम सर्व करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारा हेल्दी और टेस्टी ब्रेड का पोहा। आप भी इसको बनाइए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।